अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक है भाई। आज इन्हें मैंने बड़ी ज्यादती की थी भाई, और सवेरे मेरे को बोतल पाती नहीं आई सवेर नाल। मैं आज बड़ा टेंशन है जान। अस्सलाम वालेकुम जी। सब दोस्त बाप सिंह ठीक ठाक ते खैर हुसैन ते मैं सी तोरा भेरा मौलक मोहम्मद आसिफ ते तुसां सिंह दे पे यूट्यूब चैनल मलिक आसिफ ते दोस्तों अज दा माशाल्लाह सी व्लॉग सी स्टार्ट कर दी ते वो हन से मेरे बड़े भाई उन्हों को मैं आख्या जो मेरा व्लॉग स्टार्ट कर, लेकिन सुबह सुबह सी को बोतल पाती से बोतल दी चट्टी गया जवान सी आपे फस शरते ते बहु औखा फसदा सी असी फसाए से ते बाकी जो हुन जी आप दोस्तों चलते पे असी नक्के करन जिवें कि आप खेलां करनियां से पानी भरूं दोस्त हमसाए लै ते गए दिन सी कोना लै 2 घंटे वैसी ते वाल आप दले चौपा सी इंशाल्लाह हिंगलू पर जमीन बनानी से बाग वाली हाल मारने से मैं भी पहले क्यों ना नक्के बना लूँ ते वाले इंशाल्लाह जी चलते थे पहले नक्के काट लूँ तो वाल चलते थे बड़े सुखे ला जमीन बने सू ते हिंगल दोस्तों आ चुके हैं सी खेलों में इंशाल्लाह जी बने ते वो मेरा बड़ा भाई है जैसे मेरा व्लॉग स्टार्ट किया ते मैं हूँ आख्या जो जिमें मैं स्टार्ट करे ना तू उवें कर ते उवें सी उस जिमें होंगे बना तो किते सी ते अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो जा, शेयर करो जा ते सारे चैनल सब्सक्राइब करो जा ताकि सारी विलेज लाइफ ते ट्रैक्टर लाइफ वीडियो टाइम ते तेरे को पहुँचती रहे। तो मैं जी दोस्तों नक्के बना लवा तो इंशाल्लाह जी तो वाल मिलता थोड़ी देर तो बाद। जी हाँ दोस्तों असीं आप मोबाइल से लेने जुगाड़ ते कोशिश करें असीं तो को ना हे ना मैं किवें कम करे ना सी तो ले जगह पानी मैं अपनी कोठी दोस्तों इतने रख लवा ते वाल जी इंशाल्लाह कोशिश थी सी पई जो अपनी वीडियो बन सी पई सी तो जी कम तो भाई ओ सही बड़िया बोतला आओ सी आओ मैं प्लेसा बोतल मैं प्लेसा चाह ये दोस्तों अपना बड़ा भाई सी आ गई है तो जिमें क्या सुबह सुबह बोतल पिया से ना वो तो मैं आया हुआ तो नक्के कटवावन ते आज मैं नक्के कटवाइया वा तो बोतल ही पीती आ मैं कसी आओ जी बिस्मिल्लाह आप चौन सी तैयार की दिखने एक तो हूँ सी बड़ा भाई आ गई है एक बोतल ही पिले सू तो आप नक्के कटवे सी छोटे भाई दी तबीयत खराब चौथी पंजवीं दिहाड़े वो आंदा नहीं ते वल मैं आप लगा खना तो खैर वाल वड्डे भाई कोई तबीयत अच्छी है जो सवेर हाँ बोतल दलाए से ठीक आ ये बंदा जिंदगी 10 रुपए खर्च नहीं करेंदा तो 150 बाहर दे सारे से बोतल है असा बड़े खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह। असा नक्के खड़े करे ने नक्के सा काट लूँ तो बाग गला इंशाल्लाह वाल शेयर करें। जी हाँ दोस्तों आप असी जे तो दिखाया कि यार 2 कनाल का वो नक्के बनाया से तो वल जी आप आ गया से इतने खाले ते जो खाले पे आई मिट्टी तो लावे ये बहर रहा वाली साइड ते जिमें कि अपने हमसाया का पानी ठीक है वल वो पहले सा कभी बनाते चलो पानी इन पास कर लूँ खाले विचों चलो पानी चुप लग सी वदा अगू वाल नक्के तद निकलते असें तो चुप लगता वाल काटते 2 कनाल नहीं आ गया से उन्हें एक काट ली से भाई वड़ा गया घर वो आवाने वाले भैया हट लेने
तो इन देख लो सामने सी अपने बागल जमीन से रोटर वजह पी असी माशाअल्लाह 2 रोटर तो रात मारिया से ते हुण इंशाअल्लाह अज कोशिश करे सूज इन हल मरे सू अगर टाइम बनता तो हल मारते पर खाला पिए उत्थे कर जाना पर खाला पिए उनते लावनी मिट्टी उनते आड़ ला ले हल मारन के बाद ते वल जी इंशाअल्लाह भी हाल ले ते खेला काटे सो इंशाअल्लाह ताला ये दूसरी मेरा सिंह चाचा आना पिए से अस्सलाम वालेकुम सही मेरा भोला सिंह इनका ना वैसे भोला सिंह ये तो मेरा चाचा लेकिन ना इनका भोला सिंह है भी असी खैर मेरे से जी हाँ दोस्तों वेलकम बैक सही सही लगी हुआ हैं पानी दोस्तों चौपा से अपना से लगता भी है और जी औरतां से लैंदियां वंदियां से परले दोस्तों 2 कराली हो गई हुण ओले जी विगे खुले वधे से देखो पानी आंदा पिया हुण लोड़ से बिया भाई उठी पर ठोया तो नाल दे विगे से नके वध बनांदे ते मैं ले वध पानी देखो जी ओ जी भरिया खड़ी देखो जी दोस्तों ये पानी आना पे दोस्तों अपना सी फाइनल सी पानी उठी गया सी उस विगे का हुण जी पानी अपना सींडे आ गया अस्सलाम वालेकुम सही जी हाँ नहीं इस विगे जा गया सही जी जी इस हुण जी पानी आ गया सी इस विगे च बहुत बढ़िया जी हाँ ई टुकुआ जा जी हाँ जी हाँ थी वैसे सही है बाबा से पुछता पी जमता भाई टाइम मक जाए प्लेटा का लेकिन हाल इसी 1:30 का टाइम है बहुत टाइम है दोस्तों चलते पे चलते थे उडू संभालूं पानी क्योंकि पानी उड़े वाफे न थी वने ते उड़े तो टुके लगे पे बस पानी में वध रहा सी पानी वो मौके दे ते उड़े वाल वाए संभाल ले सू पहले इडे संभालूं ते और जी ते अपनी दोस्तों अपनी मक्की का सौदा सी अल्हम्दुलिल्लाह जी हो गया 1800 ते कुछ रुपए ये भाई परसों इंशाल्लाह जी थी सी शैलर ते हुण जी चलते पानी वेखिए किथे और छलियां च निकल ना आवे फुल बटा जी फुल पानी होया खड़े दोस्तों बेहतरीन होया खड़ा देख लो जी ओके दी रिपोर्ट है ने ओके दिया बाकी दोस्तों तो हम गलबात थोड़ी देर तो बाद से शेयर करें ने मैं इधर काम सी संभाल लूँ जी हाँ दोस्तों फाइनली से अपना चोपा माशाल्लाह जी ठीक गया सी पीच हो गया तैयार तो हुण जी लोड़ी खड़े हैं जी अपनी सब्जी का थूम है जी बुंगरे ने पालक मेथी वगैरह वगैरह गोंगलू मूलियाँ
जिमें चीज़ा ने कुछ चीज़ा लाइया ने तो थी नहीं चस वालियां ये देखो। तो हुण जी लोहड़ी खने जी सब्जी वाल, बस जी सब्जी फुल होंदी तो इंशाल्लाह वाल जी बंद करते हैं जी। वेलकम बैक दोस्तों। फाइनली सी अपना पानी शानी सी मुक गया, चौपा अपना फाइनल हो गया अलहमदुलिल्लाह। और थान चौपा लैंदी वधी लेकिन अपना पानी हो गया, टोयल सी बंद हो गई। तो हुण जी आप चलते पे अपनी शहजादी वाल दोस्तों, इनू स्टार्ट करें सी। तो जिमें कि आप रात रोटर मारा से तो उनके विच आप मारना होना हल इत्थे खड़े ने। हुण जी दोस्तों एक स्टार्ट करें जी। गा केड़े को तू ला ले हैं, तू कि वैसे मोटरसाइकिल का बनाया कि नहीं आली। जी हाँ दोस्तों वेलकम बैक। सही आप सही 2 किलों के वैसे हल सी एक मार गए से शहजादी सी अपनी वो खड़ी सी, मैं हल पिया कढ़न जो मैं हल कट दे ते कोई बिया कम धंधा करिए ते कोई फले शिकन करा दे मिट्टी दे। मैं या तो करा पा लवां ते मिट्टी छक लवां या उडे पावना खाला अपने साल बाद ते मैं या वो पा लवां। तो इडू घर जिमें पुजा चूजे आ गए सही शाय खाने हैं ते नाल ही कोई आने मेहमान। तो इस गलू चलते हैं जी दोस्तों, चलते हैं दुकान पे चलते तो कोई अच्छी जगह अगर कोई माल्टे पैन तो माल्टे गिने ये अपना चौपर जी लग गया फैमिली दोस्तों। तो चलते थे दोस्तों माल्टे गिने ते माल्टा तो बाद वालवाजी वापसी आने इंशाल्लाह। जी हाँ दोस्तों अब असं दुकान उत्ते कि दसे कि 1 किलो माल्टे तो बच्चे शायद अं आपके हाथ च ही बदन। हुण जी आप चलते पे अं वापसी घर। जी हाँ दोस्तों वेलकम बैक। सही इस टाइम से शाम थी चुकी है, बच्चे को समाई पाए से ते आई सी दोस्तों बहुत थक गए हैं, हालत ख़राब है बिल्कुल, जान है बहुत दर्द है। अज कम अज बहुत किया है, चुप लवाए से अज नक्के कड्डे से हल मारे में। इस गल दोस्तों हूँ इतना कर व्लॉग तो एंड करने पे जी। वीडियो मैं तो निंदर आती वही आई तो याद ही क्यों ना जो व्लॉग तो एंड करना है। तो वीडियो दोस्तों अच्छी लगे तो लाइक करो जा, शेयर करो जा, सारे चैनल सबसक्राइब करो जा, तो सोना जी कमेंट करो जा। तो इंशाल्लाह जी सवेरे मिलते नवे व्लॉग के नाल। जला जिंदगी रखी था। अल्लाह हाफिज़।